एबे आसवा बड़ खबर को गंजाम कंधमाल सीमांत गाजलबाड़ी जंगल रे सुरक्षाकर्मी माओवादी मुहांमुही होइछंती। जंगल रे सुरक्षाकर्मी कुंबिंग चलथिबा बेले हठात माओवादी रक्तमुखा होइछंती। आर भितरे जणे जवान आहत होइतिबा कथा कहा जाउछि, किंतु निज बंधुकरू गुली बाजी आहत होइतिबा नै जहा सूचना वर्तमान आछि। गुरुतर अवस्था तांको एमकेसीजी को स्थानांतर करा जायतिबा बेले आहत जवान को ना हेउछि सुकांत माझी। गुली बाजी जणे जवान आहत होइछंती। बालीगुड़ारू खबर आपणक सामनारे निज बंधुकरू गुली बाजी आहत सूचना। गुरुतर अवस्था एमकेसीजी को स्थानांतर करा जायछि। गुरुतर जवान जनक हेउछंती सुकांत माझी। ये अपडेट आम आपण सामने रखुचु। निज बंधुकरू गुली बाजी जवान आहत सूचना। गुरुतर अवस्था एमकेसीजी को स्थानांतर करा जायछि। आहत जवान का ना हेउछि सुकांत माझी। बालीगुड़ारे गुली बाजी जणे जवान आहत होइछन्ते। अधिक अपडेट पाई राकेश रोशन महांती आम सहित जोड़ी। राकेश, पूर्वर कहुला जे गुली विनिमय बेले हुए तो जवान आहत होइछन्ती, किंतु परवर्ती समय जो सूचना आसुची जे निज बंधुकरू गुलीबाजी जवान आहत होइछन्ती, टिके स्पष्टता ए खबर को नै आपनकोठु आमे जानिबा पई चाहिबो। देखो स्वस्तिका बर्तमान या नै कि स्पष्टता तो किछि कुहा जाई परिबो नाही एथि पई, कारण जेहेतु बर्तमान आईजी आसी पहुंचुचंती एवं एसपी मध्य आसी पहुंचुचंती एमकेसीजी रे स्वस्तिका जे प्रकृत रे घटना कौन अच्छी ताको जानिबा पई एवं को प्रकार घटना थिला प्रकृत रे एवं आमे टिके जानिया पई मध्य चेष्टा करछु। किछि तो प्रतिक्रिया दवा पई चाहू नांतु स्वस्तिका कुहा जाई पारे एथि किछि स्पष्टता आसी पारु नै, जेहेतु प्रकृत रे सकाळ बेला आज गोटे आमे सफलता देखिथिले पुलिस जे राज्य सरकार जेते बेले जो नीति रही आत्मसमर्पण नीति रही केंद्र सरकार से आधार जिते सुपुरु टप माओवादी आसिकी आत्मसमर्पण करुँच सहित आउ 4 जन आसिकी माओवादी आत्मसमर्पण करुँच। संध्यार गोटे खबर आसूची जे जिते कुंबिंग चलुची से सुरक्षाकर्मी जड़े गुली आहत होती। तेणु प्रथम तो ये खबर कहला जे माओवादी सहित गुली विनिमय होती बहुत हुए जवान आहत होती, किंतु परवर्ती समय जो एडीजी संजीव पंडा कहते जे गुली निज बंधुकर ही बाजी आम प्रतिनिधि कहते से आम कहीपर जे कौन प्रकृत में घटना घटी थी पारे तदंत पर ही जना पड़ पार प्रकृत में निज बंधुकर गुली बाजी ना गुली विनिमय होती जहाँ किसी कॉन्फिडेंशियल रखापी चेष्टा कर स्पष्टता बोध हुए किसी समय मध्य आसीज जेहेतु आईजी आसुंच भितर को जाइए एमकेसीजी भितर अच्छा देखिकी आसवे प्रकृत में कंडीशन कौन अच्छी जहाँ आम पाखे तथ्य रही स्वस्तिका बामपट छाती ही गुली बाजी ठीक छाती पाख देकी गुली बाहरी जाइए छुईकी जस्ट बाहरी। तेणु कहुई जमी गुली विनिमय हेले गुली छुई थाए सेमती तेणु जो सन्देहटी रही प्रकृत में कौन घटना घटी थी पारे किसी समय परे ताकु स्पष्टता आसिबो। राकेश नजर रहिबो ए खबर उपरे। धन्यवाद अपडेट पाई।